ये 2-2.5 महीने लगा दिया। तो दवाई मेडिसिन लेते थे, मुझे फिजियोथेरेपी जो है ना, ये 1 महीना करवाए। अच्छा। लेकिन मौसम आ गया था सर्दी का, हाँ। तो मतलब ऑफिस में टाइम हमारा हुआ करता था, ऑफिस से तो वहाँ जाना था। लेकिन अंग्रेजी दवाई में जब तक दवाई खाते थे ना, तो बिल्कुल ऐसे लगते थे बिल्कुल कोई पिन है ही नहीं शरीर। और ये मेडिसिन खत्म हुए, 1 हफ्ता हो गए, फिर गेहूँ का ही नहीं हो जाते। तो अभी हमारे पास आपको ये जो आप लेके आए हैं, आपकी जान पहचान में है या? ये तो मेरा बेटा है। बेटा है। उनको एक बार घुटना में ऐसे कुछ दिक्कत हुई थी ना, तो उनके ऑफिस में और लड़के रहते हैं, तो उस बच्चे को आपके पास लाए। एक दिन उन्होंने थेरेपी कराया, मेरे पापा फ्री हो आपको डॉक्टर के पास तो अभी आपको मेरे ख्याल आपको मेरे पास हो गए 5-6 दिन हो गए जी। 5-6 दिन में आपको क्या रिलीफ आया, कितना आराम आ गया? ये दिन को बिल्कुल फर्स्ट क्लास रहता है। हाँ। रात में जैसे सोता हूँ, हाँ। तब जैसे ये अपने से आ जाती है, घुटना में खाते हैं। वो कहीं ना कहीं हमारे खान पान में चेंजिंग आ जाती है सर, उसको थोड़ा सा मैं हर किसी से ये कहता हूँ कि भाई मैं परहेजित इतना हूँ ना, यदि आप ये जो पानी पी करके ही आपको ट्रीटमेंट चलेगा, तो पानी खड़ी गुजारा करेंगे। मुझे ऐसे शौक नहीं है तुझसे मतलब ये खा जाए। अभी मैं आपको कितना अभी तो जैसे मतलब लगभग मुझे लग रहा है 40% ठीक पहले के अपेक्षा। पहले कोई बच्चे भी ऐसे उतना कैसे हिला देते हैं तो मुझे ठीक निकल जाता है, अब थोड़ा सा नहीं मिलता। तो सर यहाँ पर जो ट्रीटमेंट दिया जा रहा है ना आपको, फुल बॉडी का दिया जा रहा है, जिसमें अगर हम चेकअप कराते हैं तो आयरन फैक्टर की प्रॉब्लम हर किसी में मिलती है, थोड़ा बहुत आराम से कर लो, कंटिन्यू करनी चाहिए। मैं तो ये कह रहा हूँ आयुर्वेद से जोड़ो। आयुर्वेद, हाँ, एलोपैथ थोड़ा सा साइड में रखो, एलोपैथ काम करती है। करीब 2 इधर महीने मैं आपसे बताऊँ इनका मतलब बालाजी एक्शन का जो वो मीम और तो डॉक्टर से भी दिखवा लिए, और जगह भी कई जगह से दिलवा लिए, रीजन ही बता रहे थे। और क्या कंडीशन होती है, कई बार क्या होता है कि बीच अब मेन रीजन मैं बताता हूँ उनकी प्रॉब्लम का। खान पान के कारण है ना, यूरिक एसिड है ना हड्डियों में जमता है, ठीक है। हम उसी को हटाने की कोशिश कर रहे हैं, वो जैसे जैसे गाइड पे से हट रहा है, वीडियो बना रहे हाँ, हैं तो आपको आराम लग रहा है, ठीक है। तो इसमें इस केस में आपको क्या करना है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा, और बाथरूम हाँ, पानी ज़्यादा। लड़कों के बाद मैं अपनी लड़की को कहता हूँ, बेटा मुझे शुगर टेस्ट करा दे, मुझे डाउट तो नहीं हो रहा है वैसा। ये करो वैसे मेरे घर तीसरे चौथे महीने करवा लेंगे, फुल बॉडी चेकअप करवाते रहते हैं। तीसरे चौथे महीने में फुल बॉडी करते हैं। एक पानी ज़्यादा पीना है, पानी से क्या होगा, जितने भी टॉक्सिन्स जमा है बॉडी के अंदर वो रिमूव हो जाएंगे। एक आपको स्कूल पास डेली होना चाहिए, जब कभी कब्ज हो तो हमें बताना कि इस दिन मैं फ्रेश नहीं हो पाया हूँ, वो भी मैं आपको एक काम करा करो, पापा के साथ सुबह सुबह पापा जाते हैं पार्क में 5:30 बजे 4:30 बजे, उठ करके दोनों बाइक ले जाओ, सबसे बढ़िया से बुक हो जाएगा, दोनों से बहुत सारे रहते हैं। कभी कभी बॉडी को खुले जाते हैं, लेकिन सही बहुत होता है पापा को देखना, पापा रात में रोटी ये रोटी के बच्चे चलो ठीक है पंडित जी, आप हमारे इलाज से संतुष्ट हो? अच्छा जी हो या नहीं ये तो बताओ। ठीक है।